अभी हमारे बीच में बहुत ही फेमस प्रसिद्ध योगी तिलक राज भीमान जी हैं और मैं बताना चाहूंगा मंदा सिंह, अतिथिगण, देवी और सज्जनों, आज मीडिया नई सुबह उत्तर जीवन सम्मान 2026 के गरिमामयी मंच पर हम एक ऐसे व्यक्तित्व का स्वागत कर रहे हैं जो योग के माध्यम से समाज की सेवा को अपना जीवन समर्पित कर चुके हैं। हमारे बीच उपस्थित है योगी तिलक राज भीमान जी, जो बीते कई दशकों से हठ योग और चिकित्सा के योग द्वारा जरूरतमंदों के इलाज, समस्याओं का समाधान और स्वास्थ्य जीवन की दिशा में निरंतर कार्य कर रहे हैं। योग करो निरोगी काया इनका यूट्यूब पर चैनल है और योग के माध्यम से वे संदेश के साथ उनका यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया पर प्लेटफॉर्म आज लाखों लोगों को स्वस्थ रहने की प्रेरणा दे रहे हैं। आज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ महिला सशक्तिकरण पर मेधावी छात्र एवं समाज सेवी मार्गदर्शक सम्मान समारोह जैसे उद्देश्यपूर्ण आयोजक में विशिष्ट अतिथि के रूप में उनका सानिध्य हम सभी के लिए प्रेरणादायक है। मीडिया नई सुबह की ओर से योगी तिलक राज भीमान जी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं योगी तिलक राज भीमान जी से निवेदन करूंगा जो आज वो एक योग के माध्यम से बताना चाहते हैं कैसे अपने जीवन में हम अपने आप को स्वस्थ रखें। उनका स्वागत है। और उनके साथ में सुलोचना भीमान जो कि माता जी उनकी धर्मपत्नी है और बहुत ही काफी साथ निभाते हुए बहुत अच्छा योग करती हैं और बताती हैं, समझाती हैं। सुलोचना भीमान, बोलिए जय श्री राम। भारत माता की, भारत माता की। तो मैं तिलक राज भीमान हिमाचल से हूँ और फिलहाल अभी दिल्ली में रह रहा हूँ। तो मेरी कुछ दिनों से ये मीडिया नई सुबह के अमरीश सिंह से मुलाकात हुई थी, तो मैंने उनके साथ हम कुछ अपने योग की क्रियाओं को साझा करा। शायद इनको अच्छा लगा होगा, तो इन्होंने आज इस टप्पल मैदान अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में मुझे बुलाया। मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि मेरी योग की क्रियाओं को ये जन जन तक पहुँचाने में एक पुण्य का भागी बने। तो मैं आज का प्रोग्राम शुरू करता हूँ। योग की क्रिया से योग क्या है? वैध चंचल रहने वाली इंद्रियों को वश में रखते हुए परम तत्व मन को एकाग्र करना। शब्दों के जब पानी पी के वमन करेंगे, गैस कभी बन नहीं सकती और तेजाब कभी बनेगा नहीं। जब गैस तेजाब नहीं बनेगी तो सबसे दिक्कत हमारी हमारी बवासीर जैसी बीमारी शुरू होगी। बवासीर क्यों होती है? पानी पीते नहीं गैस बनती है, कब्ज होती है, कब्ज से ही बवासीर होती है। तो ये बवासीर बीमारी भी नहीं होगी। इस क्रिया से खाली एक जग पानी पी के वमन करना है। ये एक जग पानी से इतने सारे रोगों का नाश होता है। तो आप ये अभ्यास करना है। किसी को गैस बन जाए तो मेरा चैनल देख लेना, किसी को बवासीर हो जाए तो चैनल देख लेना, किसी को पथरी हो जाए तो मेरा चैनल पे पथरी के लिए वीडियो डाला हुआ है, वो देख लेना। और चैनल को बैठे बैठे कर लो, मोबाइल सबके पास है, बैठे बैठे एक काम कर लो, अपने लिए कर लो, मेरे लिए नहीं करना, मेरे लिए तो हो चुका है। मैं तो भगवान से दुआ कर रहा हूँ कि मेरा संदेश आपके तक पहुँचाने के लिए मेरी एक हर कदम योग का योगी काया करिए। मैं ये भगवान से ये प्रार्थना करता हूँ कि योगी काया करिए, हर मेरा एक संदेश जनता तक जाए, हर जन तक जाए। तो अगर आपके घर परिवार में रिश्तेदार में किसी को ऐसी समस्या है तो उसको शेयर करें वीडियो। तो आपका तन सुसत्य होगा, आपका मन सुसत्य होगा, परिवार सुसत्य होगा और हमारा राष्ट्र तो सत्य होगा। हमारा जो डॉक्टर को देने में पैसा लगता है शरीर के लिए वो बचेगा। हर किसी को यही आदेश है कि मेरा ज्ञान देखें। कितने समय कोई भी बीमारी होगी तो मेरा ज्ञान देखेगा, इतनी बात है। और अपने रिश्तेदारों दोस्तों को शेयर करना। तो ये उसके बाद ये तो हो गया बवासीर तक बोलते हैं कि पथरी भी होगी ही। पानी जब हम साफ फेंके तो बीमारी होगी कहाँ से? सीधी बात है कि अंदर हम डेली रोजाना की क्रिया है, डेली रूटीन की क्रिया है। तो जो मैंने करके दिखा दिया आपको, एक थी और दो थी। अच्छा, अभी बड़ी दिक्कत बात है, अभी भी मैं करके दिखाऊंगा। बस्तर धोती के लिए 5 मिनट कपड़ा था। 5 मिनट कपड़ा मैं अंदर डाल के निकाल के दिखाऊंगा।
ध्यान से देखें। इस क्रिया की अपने आप कभी कोशिश नहीं करना, इतना मेरे चैनल पर लाइन तक बोलना मैं सिखा दूंगा। और कम से कम मरीज जो कई सालों से चरपाई पर पड़े होते हैं, वो चरपाई पर पड़े हुए दमे के मरीज जो बेक सेकंड हर का इस्तेमाल करते हैं, इस बस्तर धोती से 4 या 5 दिन में बस्तर धोती से ठीक होते हैं और 10-12 दिन में पूर्ण रूप से दिखना छूट जाते हैं। उनको तंदुरुस्त फिट करके वो अपना जीवन व्यतीत करते हैं। एक नए पैसे की जरूरत दमे के मरीज के लिए निराश होता है, दमे का अभी इसका इलाज नहीं है तो चला जाऊंगा, मेरे दमे से दम टूटता है, दमे से दम नहीं टूटता, इसका इलाज है योग, बिना पैसे इन नए पैसे में खर्चा नहीं। तो अभी मैं आपको ये बस्तर धोती मैं करके दिखाऊंगा। उसके बाद दूध नीति और घी नीति ये श्रोतना निर्माण करके दिखाएंगे आपको। ये इन क्रियाओं की हीरो है, हीरो जो आपको करके दिखा दिया और आगे दिया। घी नीति घी नाश्ते पीना और दूध नीति दूध नाश्ते पीना, ये श्रोतना निर्माण अच्छे करके दिखाएगी। तो मैं अभी बस्तर धोती विशेष क्रिया है जो दमे के रेश को उसी टाइम ठीक करती है। छाती में जमा हुआ बलगम रेशा उसी टाइम कपड़े के साथ ही बाहर निकलता है। लेकिन ये इसका अभ्यास खुद करना नहीं, किसी योग या गुरु से सीखना, कोई आसपास में हो नहीं तो आप कभी भी दोबारा। ये विशेष बात मैं यहाँ के लोगों के लिए ये बोलूँगा, कभी आपको इन क्रिया को मैं करके तो दिखा दिया, लेकिन आपको इसका अभ्यास करने के लिए कभी मौका मिले तो बुलाना, मैं इसका अभ्यास यहाँ करवा दूंगा। आपको इकट्ठा करके इसका अभ्यास करा दूंगा। योगी काया के लिए आप मेरे को एक बार बुलाना, मैं आऊँगा आपके पास। तो अभी मैं हमीर से बहुत से प्रार्थना करूँगा कि आप ये बस्ती धोती के बारे में थोड़ा इनको आपको बताते जाएंगे और मैं करूँगा। तो ये लोग बस्तर धोती के बाद कार्यक्रम आगे बढ़ेगा और ये योगी जी आपको ये 5 मीटर कपड़ा अंदर उसको लेकर दिखाएंगे, जिससे कि दमा के मरीज में बहुत सारी बीमारियां होती हैं, उनसे ये काफ़ी लाभदायक होता है। ये 5 मीटर कपड़ा है, नपा हुआ 5 मीटर कपड़ा है। इसको पानी के सहारे से पेट में निकलना है और फिर बाहर निकालना है। 5 मिनट पूरा 5 मिनट कपड़ा है ये। तो आप ध्यान से देखिए, ये अंदर से बिल्कुल इस छाती पे सफाई होती है, कपड़े की बलगम की सफाई होती है। ये जो कपड़ा 5 मीटर आप देख रहे हैं, इस तरीके से ये इसको पेट के अंदर ले जाएंगे और जो पेट के अंदर जो भी बीमारियां हैं या दमा या इस तरीके की सांस की जिनको प्रॉब्लम है, ये उसमें काफी लाभदायक योग है। ये जो योग करके दिखा रहे हैं योगी तिलक धीमान जी, काफी फेमस है दिल्ली में, हमेशा ये लोगों की मदद करते हैं योग के द्वारा, काफी लोगों को उन्होंने ठीक किया है। और ये आप देख रहे हैं बस्तर धोती। हेलो, मैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शर्मा जी से अनुरोध करूंगा कि वो इस कार्यक्रम का सफल संचालन करें। जी आप देखिए, इस तरीके से ये बस्तर धोती आप देख रहे हैं 5 मीटर कपड़ा योगी तिलक धीमान जी पेट के अंदर ले जाएंगे, पूरा 5 मीटर कपड़ा। इससे पेट की सफाई अच्छे तरीके से हो जाती है, फेफड़ों की सफाई अच्छे तरीके से हो जाती है और ये फेफड़ों के लिए बहुत ही लाभदायक क्रिया है। और जो आप देख रहे हैं यहाँ पर उपस्थित सभी सम्मानितों का स्वागत है। ये देखिए योगी तिलक धीमान जी 5 मीटर कपड़ा अंदर लेने के बाद पेट की सफाई किस तरीके से करके दिखा रहे हैं। ये काफी लाभदायक क्रिया है फेफड़ों के लिए और ये काफी प्रैक्टिस के बाद की जाती है। ऐसे अचानक से कोई नहीं कर सकता इस क्रिया को, काफी सीखने की जरूरत होती है। बिना सीखे इसको कभी कोई करने का प्रयास ना करें। योग के गुरु की शरण में जाके कुछ सीखें फिर करें। बहुत सारे योग होते हैं जिसके द्वारा हम अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं
और अपना ध्यान रख सकते हैं। योगा का आज बहुत बड़ा महत्व है पूरे देश में, पूरे भारत में। सभी लोग योग के द्वारा कैसे स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं, कैसे दे सकते हैं, सारी चीज़ों पर सरकार भी जोर दे रही है। इसलिए हमने योग के ऊपर एक छोटा सा कार्यक्रम रखा था ताकि आपको शायद कुछ योग के माध्यम से कुछ लाभ मिल सके। ये योगी प्रकाश धीमान जी दिल्ली से आए हैं चलकर अपने फैमिली के साथ, और ये हमेशा लोगों को जागरूक करते रहते हैं योगा करके, और हठ योग ये ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं। बहुत सारी ये बीमारियों में ये जो योगा है इनका काफ़ी लाभदायक है। जिनको कोई परेशानी होती है फेफड़ों में, उसका जो भी जमा बलगम वगैरह सब बाहर आ जाता है। अब ये 5 मीटर कपड़ा आप देख रहे हैं, इन्होंने पूरा पेट के अंदर ये ले लेंगे, और ये काफ़ी टिपिकल होता है, वैसा हर कोई नहीं कर सकता इस तरह की योग को। काफ़ी अभ्यास के बाद इसको करें, कोई भी बिना अभ्यास के कभी ना करें। इसके बाद हम विधिवत सम्मान करेंगे। सत्या मैम हमारे बीच में मौजूद हैं, जो कि बहुत ही गणमान्य हैं, बहुत फेमस हैं, बहुत बड़ी समाज सेविका हैं। उनके बच्चे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे नाटक करेंगे, और आप जानते हैं हमारे साथ बैठे हुए श्री ब्रह्मपाल नागर जी, जो कि पूरे भारत में बहुत ही फेमस लोकगीत गायक हैं। अभी उनको उत्तर प्रदेश से अवार्ड भी मिला था, अभी उनको उत्तर प्रदेश गौरव अवार्ड मिला है। हमारे बीच में ब्रह्मपाल नागर जी भी हैं, और आपको बहुत जल्दी वो अपने रागनी के माध्यम से मैसेज देंगे समाज को। और अभी आप देख रहे हैं योगी तिलक राज जी को, जो कि एक हठ योग में आता है ये, और जिस तरीके से ये 5 मीटर कपड़ा आपको दिखा रहे हैं खाकर। प्रायोरिटाइज करा उनका काम ये नहीं है कैसे बंदा पहले ये मैं तेरा वो करवा इंटरव्यू अच्छा कोई बात नहीं, बाकी अपने बात लोग इंटरव्यू अभी हमारे बीच में दिल्ली से चलकर मुख्य अतिथि मनोज जैन सागर अधिवक्ता जी आ गए हैं। वो बहुत ही लोगों की समाज सेवा करते हैं दिल्ली में। मैंने उनसे अनुरोध किया कि आप हमारे कार्यक्रम अलीगढ़ में भी आए चलकर, और यहाँ पर बच्चों का मनोबल बढ़ाएं, जो सोशल वर्कर हैं, समाज सेवी हैं, उनका मनोबल बनाएं। और अभी आप देख रहे हैं योगी प्रकाश जी को, और हमारे बीच में यहाँ के फेमस जो बहुत बड़े समाज सेवी हैं हरिशंकर गौड़ जी, आप उनको जानते हैं, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, दिलशाद जी हैं, जो बहुत बड़े पत्रकार हैं, यहाँ पे बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं। और भी बहुत हमारे बीच में संजय शर्मा जी एकता फाउंडेशन के संस्थापक हैं, और बहुत बड़े समाज सेवक हैं। हमेशा समय समय पर लोगों की बड़ी मदद करते हैं, समाज सेवा करते हैं। हमारे बीच में सागर मनोज जैन सागर, जो कि दिल्ली से चलकर आए हैं अपनी टीम के साथ, बहुत बड़े अधिवक्ता हैं, समाज सेवी हैं। मैं निवेदन करूंगा दीपक शर्मा सर से और कुलदीप से, जो इनका स्वागत करें महिलाओं के साथ। जो भी हमारी टप्पल की टीम है, मोनू, इनका स्वागत करें, जो दिल्ली से चलकर आए हैं, मनोज जैन सागर, और उनका माला पिलाकर स्वागत करें। योगी प्रकाश धीमान जी को आप देख रहे हैं, ये देखिए जिस तरीके से मैंने 5 फीट का कपड़ा अंदर ले लिया पेट के अंदर, और वो आपको बहुत सारा जो लाभदायक है। एक मिनट। हमारे बीच में बहुत ही बड़े वकील एडवोकेट अधिवक्ता मनोज जैन सागर मौजूद हैं, और उनका स्वागत करेंगे दीपक शर्मा जी। और बहुत ही फेमस वकील हैं, जो कि काफी दिल्ली में बड़े फेमस हैं, आ चुके हैं। और अभी आप देख रहे हैं योगी प्रकाश धीमान जी को, जिस तरीके से उन्होंने 5 मीटर कपड़ा अंदर लिया और पेट से बाहर निकाल दिया। ये योग बहुत ही फेमस, और उनके साथ आए हुए हैं मैडम, उनका भी स्वागत है। ये आपने देखा भी योगी प्रकाश धीमान जी के द्वारा एक योग, जो कि पेट की बीमारी के लिए काफी लाभदायक होता है, दिल्ली से चलकर आए हमारे बीच।
अधिवक्ता मनोज जैन सागर जी का बहुत ही स्वागत है और उनके साथ ये देखिए योगी प्रकाश दिमाग जी ने 5 मीटर कपड़ा पेट के अंदर लेने के बाद उसको बाहर निकाला और पेट की सफाई की। ये योग काफी फायदेमंद है फेफड़ों के लिए और वो हमेशा निस्वार्थ लोगों की मदद करते हैं, समाज सेवा करते हैं योग के द्वारा। आपने देखा। अब हम कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे और मैं हरिशंकर गौड़ सर से भी निवेदन करूंगा, जो अध्यक्षता कर रहे हैं, राजेंद्र सर से भी निवेदन करूंगा, लोक साहब से और सत्ता मैडम से। अब उनका स्वागत करें सभी लोग मिलकर के। दीपक शर्मा सर कहाँ चले गए? बुलाएंगे डॉक्टर साहब अपना बुला लेंगे। अब मैं योगी प्रकाश जी से निवेदन करूंगा वो अपने आप को रेस्ट दें और ये आपने बहुत ही कठोर, बहुत ही कठिन योग करके दिखाया जो कि हर कोई नहीं कर सकता। ये अभी आपने देखा बस्तर धोती हाथियों की किया है, धोती की चटकर की दूसरी क्रिया 5 मिनट कपड़ा अंदर पेट में डालकर तो बाहर निकाल के दिखाया हमने। जब 5 मिनट कपड़ा और 1 पानी का जग भी साथ में किया है और पानी कपड़े के साथ पानी के साथ सब बाहर निकला तो सर्टिफिकेट मेरी बिल्कुल साफ है, इसमें परेशा बदलने का कोई अंश है नहीं। बहुत अच्छी दमा के मरीजों के लिए किया है ये, तो इसका इतिहास खुद ना करें। दमा की ऐसी कोई शिकायत है तो मुझे बोले, मैं आपकी सेवा करूँगा। तो अभी अगला प्रोग्राम घी नीति और दूध नीति को करके दिखाना है। घी नाक से पीना और दूध नाक से पीना, ये श्लोचना जमान अभी करके दिखाएगी अगर उस समय दिया जाता है तो। ऐसे तो 2-2 मिनट की क्रिया है, लंबा काम नहीं है। 2 मिनट में घी नाक से पीना, दूसरे नाक से पीना और दूध का 1 गिलास एक नाक से पीना, दूसरा गिलास दूसरे नाक से पीना। आपकी शायद विजिट अच्छा लग रहा है। अब आप थोड़ा निवेदन है, आप आराम करें थोड़ा सा, क्योंकि आपने बहुत ही कठिन योग करके दिखाया। और डॉक्टर राजेंद्र जी से निवेदन करूंगा और पत्रकार जी से निवेदन करूंगा, दिलशाद जी से, वो आगे को कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं।